आत्मा
We worship you, Jesus. We worship you. We thank you for your presence, Lord. We thank you for your love, Lord. We thank you for your anointing, Father. Praise the Lord. Amen. God bless you. And greetings in Jesus' name. It's good to be back this evening. At this time, I'd like you to turn your Bibles to Ephesians 4, 11 to 13. Amen. Ephesians 4, 11 to 13. And he gives some apostles and some prophets and some evangelists for the and some pastors and teachers
for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, till we all come into the unity of the faith, of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ. उसने कुछ को प्रेरित नियुक्त करके, कुछ को भविष्यवक्ता नियुक्त करके, और कुछ को सुसमाचार सुनाने वाले नियुक्त करके, और कुछ को रखवाले और उपदेशक नियुक्त करके दे दिया, जिससे पवित्र लोग सिद्ध हो जाएं और सेवक का काम किया जाए और मसीह की देह उन्नति पाए, जब तक कि हम सब के सब विश्वास और परमेश्वर के पुत्र की पहचान में एक ना हो जाएं और एक सिद्ध मनुष्य ना बन जाएं और मसीह के पूरे डिडोल तक ना बढ़ जाएं। Let's bow our heads forward a prayer. और अपनी सिरों को झुकाएंगे प्रार्थना के लिए। Heavenly Father, और स्वर्गीय पिता, we thank you for your presence this और आपकी हुजूरी के लिए हम आपका धन्यवाद देते हैं आज की शाम। And Father, we pray that you help us. और हम हम धन्यवाद देते हैं कि प्रभु हमारी मदद कर। Give us insight into your word. और हमें एक assignment दे अपने वचन के लिए। Open the word to our hearts. और हमारे हृदयों पे अपने वचन को खोल दे। And may we leave here changed people. और जब हम यहाँ से जाएं हम बदल के जाएं। May you come down tonight. और आज रात हम यहाँ आते हैं। And confirm your word. और आपके वचन को प्रमाणित करें। With signs. और चिन्हों। With wonders. और चमत्कारों। And with miracles. और आश्चर्य कर्मों के साथ। We ask in Jesus' name. और हम ये यीशु के नाम से मांगते हैं। Amen. Amen. You may be seated. और आप सब बैठ सकते हैं। I have a title this evening. और मेरे पास एक शीर्षक है आज के लिए हम. There's a fivefold ministry yet. अभी तक पांच प्रकार की सेवकाई है. And I have a subject. और मेरे पास विषय है. The fivefold ministry. पांच प्रकार की सेवकाई. As interpreted by Malachi 4, seven seal, seven thunder message. मलाकी चार के उसके सात गजों सातवीं मोहर संदेश के अनुवाद के अनुसार पांचवी प्रकार की सेवकाई। I'll repeat this subject again. और मैं फिर से विषय को दोहराता हूँ। The fivefold ministry. और पांच प्रकार की सेवकाई। As interpreted. ऐसे अनुवाद किया गया। By Malachi 4. मलाकी चार। Seven seal, seven thunder message. सात मोहर सात संदेश के द्वारा। I have an inspiration. और मेरे पास प्रेरणा है। The work of the ministry. और सेवकाई का काम। That's my inspiration. The work of the ministry. और ये मेरी प्रेरणा है सेवकाई का काम। I have a statement. और मेरे पास एक वाक्य है बताने के लिए। A fivefold minister. और पांच प्रकार का सेवक। Will be a manifestation. वो एक प्रकटीकरण होगा। Of a positionally placed son of God. और परमेश्वर के पुत्र जो अपने स्थान पे रखा गया है। A fivefold minister. और पांच प्रकार का सेवक। Will be a manifestation. वो एक प्रकटीकरण होगा। Of a positionally placed son of God. और परमेश्वर का पुत्र जो अपने स्थान पे ठहराया गया है। We are not talking about a sign of a fivefold. हम ये नहीं कह रहे कि पांच प्रकार का चिन्ह। We are not talking about a sign of adoption. हम ये नहीं कह रहे लपालकपन का चिन्ह। A sign. एक चिन्ह। Points you to the destination. वो आपको मंजिल की ओर उसकी तरफ लेके जाता है। So if we see a sign. अगर आप चिन्ह देख रहे हैं 19 miles to Lucknow, और 19 किलोमीटर लखनऊ तक that's the sign. वो एक चिन्ह है that's not Lucknow. वो लखनऊ नहीं है that's the sign to Lucknow. लेकिन वो चिन्ह है लखनऊ का If you stand up by the sign, और अगर आप चिन्ह से शुरू करते हैं you are not in Lucknow. आप लखनऊ में नहीं हैं। You are 19 miles from Lucknow. लेकिन आप 19 किलोमीटर अभी भी लखनऊ से दूर हैं। To get to Lucknow, लेकिन लखनऊ तक जाने के लिए, you have to drive those 19 miles. लेकिन आपको 19 मील तक जाना होगा। Are you with me? अगर आप मेरे के साथ हैं। So I am not talking about a sign to Lucknow. मैं ये नहीं कह रहा लखनऊ के लिए चिन्ह। I am talking about adoption itself. मैं लेकिन ये कह रहा हूँ लपालकपन अपने आप में। Manifested son itself. और एक परमेश्वर का पुत्र जो प्रकट किया हो। Dynamics itself. गतिकी अपने आप में। Isn't that right? क्या ये सही है? So I am speaking about an adopted son. मैं लपालकपन हुए पुत्र के बारे में कह रहा हूँ। Who is going to veil the pillar of fire? जो आग के खंभे को अपने अंदर पर्दा किए होगा। Because Brother Branham said. क्योंकि नबी कहता है। The pillar of fire. आग का खंभा। Will be veiled in the adopted son. वो लपालक पुत्र के अंदर पर्दा होगा। In the last days. अंतिम दिनों में। Listen carefully. आप ध्यान से सुनें। God picks. परमेश्वर चुनता है and ordains और नियुक्त करता है the fivefold ministry for the body of Christ
और पांच प्रकार की सेवकाओं को मसीह की दुल्हन के लिए. That is the entire body of Christ. वो मसीह की पूरी देह है. God picks that. परमेश्वर वो चुनता है. That is not a man picking another man. वो एक मनुष्य नहीं है जो किसी मनुष्य को चुनता है. That is God. लेकिन वो परमेश्वर है. Picking Paul. जो पौलुस को चुनता था. Who was Saul. और जो शाऊल था. Nobody don't have to know about him. किसी को उसके बारे में जानने की जरूरत नहीं है. Nobody have to hear about him. किसी को उसके बारे में सुनने की जरूरत नहीं है. When God picks him. जब परमेश्वर ने उसे चुना. Everybody is going to know. सब जानेंगे. Because God will vindicate. क्योंकि परमेश्वर उसे प्रमाणित करेगा. His sons. अपने पुत्र को. Not with word only. सिर्फ वचन के साथ नहीं. But with power. लेकिन सामर्थ के साथ. And demonstration of the Spirit. और आत्मा की सामर्थ के साथ. Because the Bible said. क्योंकि बाइबल कहती है. Jesus. यीशु. A man approved by God. वो एक मनुष्य जो परमेश्वर के द्वारा निर्धारित था. Jesus. यीशु. Approved. और जो निर्धारित था. By God. जो परमेश्वर के द्वारा. With signs. जो चिन्हों के साथ. With wonders. चमत्कारों के साथ. With miracles. आश्चर्य कार्यक्रमों के साथ. Everybody knew. सब जानते थे. But Abraham was a son of God. के नबी परमेश्वर का पुत्र था. But Abraham walked like one. और नबी. He talked like one. और वो बात करता था मसीह के जैसे. He lived like one. और वो वैसे जीता था. He manifested like one. वो ऐसे ही प्रकट करता था. He was a vindicated son of God. वो एक प्रमाणित पुत्र था परमेश्वर का. He wasn't a sign of a son. वो एक पुत्र का चिन्ह नहीं था. He was a manifested son. वो एक प्रमाणित पुत्र था. Are you with me now? So Brother Branham taught us. और इसलिए भाई ब्रैनम हमें बताते हैं, वो सिखाते हैं. Here we go. That after we are adopted, जब हमारा लेपालकपन हो जाता है, we are gifted, हमें वरदान दिया जाता है, and sent out as a fivefold minister. फिर भेजा जाता है एक पांच प्रकार के सेवक के. After we are adopted, उसके बाद जब हमारा लेपालकपन होता है, so it takes adoption, तो लेपालकपन चाहिए, to vindicate, प्रमाणित करने के लिए, the fivefold ministers, पांच प्रकार की सेवकों को. An adoption, और लेपालकपन, is hear ye him, वो लेपालकपन उसकी सुनो है. Not some natural man, और एक स्वाभाविक मनुष्य नहीं, but the Holy Ghost, लेकिन पवित्र आत्मा, that has been glorified, और जो महिमा दे, in man, और उस मनुष्य में. Hallelujah. Hallelujah. In other words, और दूसरे शब्दों में, this is the same son, और वही एक वही पुत्र है. This is my beloved son, और ये मेरा प्रिय पुत्र है. In whom I am pleased, जिसके मैं रहने से प्रसन्न हूँ. This is the same son, और वही पुत्र, that have been tested, और जो परखा गया, that have been tried, और जिसपे परीक्षा की गई. I've now been given gift. और अब उसे वरदान दिया जाता है. So go out. और जो बाहर भेजे. To be a fivefold minister. ताकि एक पांच प्रकार का सेवक हो. There's a fivefold ministry yet. अभी भी पांच प्रकार की सेवकाई है. That is still true. और वो अभी भी सच्चाई है. We can't take out the yet yet. और हम उसे ऐसे नहीं ले सकते. We have to wait. हमें रुकना होगा. Until dynamics come. जब तक कि गतिकी नहीं आती. For God to bring forth the fivefold ministry. ताकि वो गति की उस पांच प्रकार की सेवकाई को लाए. So on earth right now, अब धरती पर इस समय, the entire world, पूरी दुनिया में, there is no vindicated fivefold minister. कोई भी पांच प्रकार का सेवक अभी तक प्रमाणित नहीं है. I will say that again. मैं फिर से कहता हूँ. On this earth, धरती पर, there is no man, अभी तक कोई भी ऐसा मनुष्य नहीं है, vindicated fivefold minister, जो प्रमाणित हो एक पांच प्रकार के सेवक की तौर पर. That's my title. और इसलिए मेरा शीर्षक है. There's a fivefold ministry yet. अभी तक पांच प्रकार की सेवकाई पड़ी हुई है. The fivefold, ये पांच प्रकार की सेवकाई, is on its way. वो अभी तक रास्ते में है. Get ready. और तैयार हो जाए, तैयार हो जाए. Get ready. तैयार हो जाए, तैयार हो जाए. Adopted sons, और लपालक पुत्र, are on their way. वो अपने रास्ते पर है. They're gonna stop sickness. और वो बीमारी भागेगी. They're gonna stop cancer. और वो कैंसर को रोकेंगे. They're gonna stop diseases. वो बीमारियों को रोकेंगे. Adopted sons, लपालक पुत्र, are on their way. अपने रास्ते पर है. They're gonna stop the bull. और वो बीमारियों को रोकेंगे. They're gonna speak to the bees. और वो पशुओं को कहेंगे. Adopted sons, लपालक पुत्र. Oh glory to God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Glory. From perseverance, you may be seated.
आप बैठ सकते हैं Brother Branham, नबी I believe मैं विश्वास करता हूं that there's a church coming to that perfection और एक एकलीसिया जो उस स्थिति तक आ रही है the ministry of perfection और स्थिति की सेवकाई where the offices जहां की ये ये offices apostles प्रेरित prophets नबी teachers उपदेशक evangelists सुसमाचार सुनाने वाले there will be so much with the word वो इतने वचन के साथ हो गए until the whole thing will come up to the coming of the lord और ताकि पूरी बात परमेश्वर के आगमन तक आए and we know jesus हम जानते हैं यीशु taught all through the scriptures और हमें वचनों में बताता है that the works he did would be done also और ताकि ये सेवकाई का काम भी किया जाएगा so I hope और मैं विश्वास करता हूं my brethren और मेरे भाइयों if you disagree with me अगर आप मेरे से असहमत हैं it will be on a friendly basis और वो एक ईमान ब्रो will be on a friendly basis अगर आप मेरे से असहमत हैं तो वो सिर्फ दोस्त के नाते हैं so dynamics इसलिए गतिकी has to come into the fivefold ministry वो पांच प्रकार की सेवकाई में आना है but Branham नबी was doing the work of an evangelist for years और वो एक सुसमाचार सुनाने वाले का काम सालों तक करता रहा he was born a prophet लेकिन वो एक नबी ही जन्मा था he always was a prophet वो हमेशा ही एक नबी था but he had to wait लेकिन उसे रुकना था until the angels came जब तक कि वो दूत ना आए seven angels वो सात दूत come from eternity अनंतता से आए hallelujah glory to god amen isn't that right Hallelujah! Because the word क्योंकि वचन comes to the prophet वो नबी के पास आता है so when the angels इसलिए जब दूत brought the open book to the prophet एक खुली हुई पुस्तक नबी के पास लेके आए it vindicated him और उस यही बात ने उसे प्रमाणित किया to be that Elijah ताकि वो एलिया हो Hallelujah! Hallelujah! He found his position. ओ उसे अपना स्थान मिल गया. An adopted son. ओ एक लबालक पुत्र के नाते. Therefore, that ministry. इसलिए वो सेवकाई. Will be. होगी. The ministry of Jesus Christ. वो यीशु मसीह की सेवकाई होगी. It will be. वो होगी. A ministry of perfection. वो एक सिद्धता की सेवकाई होगी. That wouldn't be some man's ministry. वो एक मनुष्य की सेवकाई नहीं होगी. That will be Jesus' ministry. वो यीशु की सेवकाई होगी. Jesus Yeshu is not a politician. वो एक यीशु एक नेता नहीं है. Jesus Yeshu is not a politician. वो एक नेता नहीं है. Jesus Yeshu don't like this one. वो ऐसा नहीं है कि इसे नापसंद करे. Don't like this one. वो इसे नापसंद करे. And Jesus care for this one. और यीशु इसका ध्यान रखता है. And don't care for that one. और इसका ध्यान नहीं रखता. Jesus Yeshu is the same. वो हमेशा yesterday कल today आज and forever युगानुयुग एक सा है he cannot change वो बदलता नहीं it's the same jesus वो हमेशा ही एक सा यीशु है oh hallelujah glory so therefore और इसलिए I am not worrying और मैं इसकी चिंता नहीं करता if I'm in the fivefold ministry कि मैं पांच प्रकार की सेवकाई में हूं या ना हूं I want to be in the bride मैं दुल्हन में होना चाहता हूं Amen. So the burden tonight. इसलिए मेरे पे ये दबाव है. It's not who is in the fivefold ministry. और ये नहीं कि पांच प्रकार की सेवकाई में कौन है. This is not an election by the people. और ये कोई इलेक्शन नहीं है जो लोगों को बांधे. This is not somebody voting for a fivefold ministry. और ये ऐसा नहीं है जो एक पांच प्रकार की सेवकाई की ओर मनुष्य जाए. You're not voting for this one. आप इसके लिए वोट नहीं करेंगे You're not choosing this one. आप इसके लिए चुने नहीं गए क्या God going to release these ones. और परमेश्वर इन लोगों को छोड़ेगा Oh, give the Lord a shout. और चिल्लाए परमेश्वर के लिए Give the Lord a praise. और परमेश्वर के लिए शोर मचाएं Hallelujah. So the burden tonight. इसलिए दबाव है मेरे ऊपर आज I want to be in the bride. मैं दुल्हन में होना चाहता हूँ It doesn't matter. ये कोई चिंता की बात नहीं है If I am an elder up to teach. और कि मैं एक प्राचीन कलीसिया में मुझे सिखाना है It doesn't matter. और वो ये कोई मायने नहीं रखता If I am a deacon. कि मैं डीकन हूँ I am a usher. कि मैं एक अशर हूँ I am an elder. कि मैं एक प्राचीन हूँ It doesn't matter. ये कोई मायने नहीं रखता But I want to see the sons of God adopted. और मैं लेकिन परमेश्वर के पुत्र लपालकपन हुए देखना चाहता हूँ Hallelujah. Praise God, amen. Hallelujah. If I don't make it,
अगर मैं वहां तक नहीं जाता आई वॉन्ट माई ब्रदर टू मेक इट और लेकिन मैं चाहता हूं मेरा भाई वो करे माई ब्रदर टू मेक इट ये भाई वो करे बट समबडी इज गोना मेक इट लेकिन कोई तो उसे करेगा बिकॉज द होल क्रिएशन और क्योंकि पूरी सृष्टि द होल क्रिएशन पूरी सृष्टि इज ग्रोनिंग वो चिल्ला रही है ग्रोनिंग चिल्ला रही है फॉर द मैनिफेस्टेशन ताकि परमेश्वर के पुत्रों का द सन्स ऑफ गॉड प्रकटीकरण हो द होल क्रिएशन पूरी सृष्टि They are waiting on it. वो रुकी हुई है. They are looking for it. वो देख रही है. They are calling for it. और वो चिल्ला रही है. The sons of God. परमेश्वर के पुत्र. Are going to be manifested. वो प्रकट किए जाएं. The fivefold ministry. पांच प्रकार की सेवकाई. Is manifested sons. और वो परमेश्वर के पुत्र प्रमाणित होंगे. Glory to God. Hallelujah. You may be seated. आप बैठ सकते हैं Look at Peter. पत्रस की ओर देखें Peter was a fisherman. वो एक मछुआरा था Peter couldn't read. और वो पढ़ नहीं सकता था Peter couldn't write. वो लिख नहीं सकता था Peter used to curse. और वो शाप देता था Peter denied Jesus Christ. उसने यीशु का इनकार किया Peter cried. वो रोया But when the Holy Ghost लेकिन जब पवित्र आत्मा filled Peter और उसे पवित्र आत्मा से भरा पत्रस को upper room और ऊपरी कोठरी में God परमेश्वर give Peter और उसने पत्रस को दिया the keys to the kingdom और राज्य की चाबियां and Peter और पत्रस stepped out और बाहर आया not Andrew और इंद्रियास नहीं not James और कोई यहूदा नहीं not John और कोई यकूब नहीं God परमेश्वर give Peter उसने पत्रस को दिया a special portion एक खास काम On the day of Pentecost, आत्मा के दिन nobody कोई भी was fighting who should go forward. के ये नहीं लड़ रहे थे कि कौन आगे जाएगा nobody कोई भी was pushing somebody. किसी को धक्का दे रहे थे I want to say something. मैं कुछ कहना चाहता हूँ nobody wasn't doing that. कोई भी ये नहीं कर रहा था the Holy Ghost. लेकिन पवित्र आत्मा the Holy Ghost. पवित्र आत्मा the Holy Ghost. पवित्र आत्मा came upon Peter. और पत्रस के ऊपर आया and Peter stepped out. और पत्रस बाहर आया this is that. ये वो बात है That the prophet जो नबी spake जो नबी ने कही है Oh hallelujah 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 glory to God परमेश्वर की महिमा hallelujah hallelujah and that same Holy Ghost और लेकिन वही पवित्र आत्मा that same Holy Ghost वही पवित्र आत्मा is here tonight आज रात यहाँ है that same Holy Ghost वही पवित्र आत्मा that same Holy Ghost वही पवित्र आत्मा that same Holy Ghost वही पवित्र आत्मा is here tonight आज रात यहाँ है to pick up the sons और ताकि अपने पुत्रों को ले to pick up the sons ताकि अपने पुत्रों को ले that same Holy Ghost वही पवित्र आत्मा is here tonight आज रात Oh, hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Praise the name of the Lord. Are you with me? क्या मेरे साथ है? Hallelujah. Hallelujah. So therefore, इसलिए, the dynamics, गतिकी, which is yet to come, जो अभी तक आनी है, the dynamics, गतिकी, which is here, जो यहाँ है, in the form of the prophecy, वो एक भविष्यवाणी की तौर पर यहाँ है The spirit of prophecy, क्योंकि भविष्यवाणी की आत्मा the dynamics गतिकी is still promised. वो अभी भी एक प्रतिज्ञा है The dynamics गतिकी will positionally place और वो अपने स्थान पर रखेगी the fivefold ministry. पांच प्रकार की सेवकाई को Not some man from America. और कोई मनुष्य अमेरिका से नहीं Not some man from England. कोई मनुष्य इंग्लैंड से नहीं Not some man from Europe. कोई मनुष्य यूरोप से नहीं Not some man from Anywhere, कोई मनुष्य की ही कहीं से भी dynamics गतिकी of the Holy Ghost पवित्र आत्मा की will positionally place वो रखेगी a fivefold ministry पांच प्रकार की सेवकाई को there's a fivefold ministry yet और यहाँ पे अभी तक पांच प्रकार की सेवकाई पड़ी हुई है oh hallelujah glory to God hallelujah glory to God praise God praise God hallelujah hallelujah Praise God. उसकी महिमा हो. You may be seated. आप बैठ सकते हैं. The fivefold minister. पांच प्रकार का सेवक. Or the fivefold ministry. और यहाँ पांच प्रकार की सेवकाई. Must have. और उसके पास होना चाहिए. The seed germ in the body. बीज जीवाणु उसके देह में होना चाहिए. Because life. क्योंकि जीवन. Could only come from the body.
क्योंकि वो सिर्फ देह से आ सकता है शरीर से आ सकता है द बॉडी ऑफ जीसस क्राइस्ट और यीशु मसीह की देह से सो पीटर सो पत्रस वाज इन द बॉडी वो देह में था पीटर पत्रस वाज पार्ट ऑफ द बॉडी वो एक देह का अंग था सो व्हेन गॉड इसलिए जब जब परमेश्वर ने वांटेड टू रिलीज द होली गोस्ट जब उसने पवित्र आत्मा को छोड़ना था टू द जेंटाइल्स अन्य जातियों के लिए अ मैन नेम्ड कॉर्नेलियस और एक मनुष्य का नाम जिसका नाम कॉर्नेलियस था ही वाज टोल्ड और वो उसे बताया गया था टू सेंड फॉर पीटर पत्रस के पास जाने के लिए पीटर डिडंट कम पत्रस ऐसे नहीं आ गया टू टेक ओवर हिज चर्च और उसका चर्च लेने के लिए कॉर्नेलियस का चर्च लेने के लिए पत्रस नहीं आ गया That was a sovereign group. वो एक आजाद कलीसिया थी. A sovereign family. वो एक आजाद परिवार था. Peter came. पत्रस आया. To give testimony. वो गवाही देने आया. About Jesus. यीशु की. And while Peter spoke. और जब पत्रस बात ही कर रहा था. While Peter spoke. और जब पत्रस बात ही कर रहा था. The germ. और वो जीवाणु from inside of Peter, उसके अंदर से the Holy Ghost, वो पवित्र आत्मा come out his mouth, उसके मुंह से आया the Holy Ghost, पवित्र आत्मा was released, और वो छोड़ा right गया out of his mouth, उसके मुंह से आया while Peter yet spake, और जब पत्रस बोल ही रहा था the Holy Ghost, पवित्र आत्मा fell upon them, और वो उनके ऊपर आ गया that same Holy Ghost, और वही पवित्र आत्मा is here tonight, आज रात यहाँ है Amen. Hallelujah. You may be seated. आप बैठ सकते हैं. Which man? Which man? कौन मनुष्य? Today. आज. Is speaking. बोल रहा है. And the Holy Ghost. और आत्मा. Is filling the people right now. और पर लोगों को भर रहा है. It's not happening. ऐसा कुछ नहीं हो रहा है. Because that is for adopted sons. क्योंकि वो एक लपालकपन पाए पुत्र के लिए है. Placed sons. अपने सतान पर ठहराए हुए पुत्र के लिए. Now that full germ in Peter. और वो जो बीज जीवाणु उसके शरीर में था पत्रस के. Meant that Peter had the person of the Holy Ghost. और पत्रस के पास पवित्र आत्मा का व्यक्ति था. In other words. दूसरे शब्दों में. Peter had faith. पत्रस के पास विश्वास था. Virtue. सामर्थी नॉलेज ज्ञान था temperance, संयम था धीरज था godliness, भक्ति थी भाईचारे की प्रीति थी all of it, और सब उसके अंदर थे सब उसके अंदर थे all of it, सब उसके अंदर थे all of it, सब उसके अंदर थे not some of it, कुछ नहीं all of it, सब सब Hallelujah. Brother Branham. भाई ब्रानम. He went into a restaurant. वो एक रेस्टोरेंट में गया. And saw a woman. उसने एक औरत को देखा. All with makeup. और सब उसने मेकअप किया हुआ था. Drinking with men. और दूसरे आदमियों के साथ शराब पी रही थी. And he was saying, God. और उस नबी ने ये कहा परमेश्वर. Why don't you wipe out this place? कि आप इस पर इस जगह को नाश क्यों नहीं कर देते? And the Holy Spirit. और लेकिन पवित्र आत्मा. Tapped him on his shoulder. और उसके कंधों पर आया. Pull him aside. उसे अलग लेके गया. And give him a vision. और उसे एक दर्शन दिया. And in that vision. और उस दर्शन में. He saw himself. और उसने अपने आप को देखा. He saw his sins. और उसने अपने पापों को देखा. And as his sins go up before God. और जब उसके पाप परमेश्वर की ओर थे. The Holy Ghost. पवित्र आत्मा. The blood of Jesus. और वो यीशु मसीह. Was bouncing it off. और वो उसके अंदर से आ रहा था. Before it reached God. और इससे पहले कि वो परमेश्वर की पास जाता. He saw a book. और उसे एक पुस्तक मिली रिटन पार्डन्ड और उस पर लिखा था क्षमा किया गया और फॉरगिवन क्षमा किया गया एंड गॉड टेक हिज सिंस और परमेश्वर ने उसके पापों को लिया एंड पुट इट इन द सी ऑफ फॉरगेटफुलनेस और उसे भूलने वाले समुद्र में डाल दिया एंड गॉड टोल्ड हिम और परमेश्वर ने उसे बताया आई फॉरगिव यू मैंने तुम्हें क्षमा किया एंड यू कंडेम हर और तू उसे शाप कर दे रहा है आई फॉरगिव यू मैंने तुम्हें क्षमा किया And you condemn her. और तू उसका शाप दे रहा है. So Brother Branham. और इसलिए नबी. Went to the woman. और उस औरत के पास गया. And he said, woman. उसने कहा औरत. I was condemning you.
कि मैं तुम्हारी निंदा कर रहा था. And then he began to speak to the woman. और जैसे ही वो बात कर रहा था. And the woman started crying. और वो औरत रोने लगी. She was a Christian. वो एक मसीही नहीं थी. And she backslid. और वो पीछे हटी थी. वो एक मसीही थी. And right there in that place. और उसी वक्त उसी जगह. That woman. वो औरत. Was restored. वो लौटाई गई. Back to the Lord. और परमेश्वर के पास. Because God. वो लौटाई गई. Was teaching the prophet. और वो परमेश्वर अपने नबी को सिखा रहा था. Of forgiveness. और एक क्षमा करने की आत्मा के बारे में. Brotherly kindness. भाईचारे के प्रेम के बारे में. That is what God did. और यही परमेश्वर चाहता है. So two people. इसलिए दो मनुष्य. Came to church. और वो चर्च में आते हैं. Making love in the church. और एक चर्च में एक दूसरे से प्रेम करते हैं. Kissing one another in the church. और एक दूसरे को चुम्बन करते हैं. But Abraham begged them. और परमेश्वर नबी उनसे भीख मांगता है. Stop it. इसे बंद करें. Don't do it. ऐसा मत करें. And all of a sudden, लेकिन अचानक, Holy Spirit comes down. और पवित्र आत्मा नीचे आया. Whatever you say to them, और जब भी तुम ये कहोगे उनसे, it's going to happen. और ये ऐसा होगा. If you say dead, और अगर तुम कहते हो वो, they will die. वो मर जाएगा. If you say blind, अगर तुम कहते हो अंधा, they will go blind. और वो अंधे हो जाएंगे. Whatever you say, जो तुम कहोगे. And Abraham watched them. और नबी ने उन्हें देखा. And he watched them. और उन्हें देखा. And he said, "I forgive you." और उन्हें कहा मैं तुम्हें क्षमा करता हूँ. And the Holy Spirit. और पवित्र आत्मा. Fell down. नीचे आया. God was pleased. और परमेश्वर प्रसन्न हुआ. Because his son. क्योंकि पुत्र उसका could display forgiveness. और उसके पास उसने क्षमा किया. Because that was God did. और इसलिए वो परमेश्वर वहां था. That's what Jesus did. और यही यीशु ने किया था. When he went to Calvary. और वो कलवरी पर गया. He said, Father. उसने कहा पिता. Forgive them. और उसे क्षमा कर इन्हें. For they know not what they do. क्योंकि वे ये नहीं जानते वे क्या कर रहे हैं. All these virtues. और ये सब गुण must be. वो होने चाहिए परमेश्वर के पुत्रों में. इन द लास्ट डे अंतिम दिनों में. यू कैन हेट दिस वन. आप ऐसा नहीं कर सकते एक से नफरत करें. यू कैन हेट दैट वन. आप उससे नफरत करें. You got to manifest God. और आपको परमेश्वर को प्रकट करना है. We have got to be like Jesus. आपको यीशु की तरह बनना है. Oh, hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Hallelujah. Listen to Brother Branham. और भाई ब्राह्मण के बारे में सुने. दिस इज फ्रॉम द इंडिया रिपोर्ट आई बिलीव. और फ्रॉम द इंडिया रिपोर्ट. और ये इंडिया का ट्रिप के बारे में रिपोर्ट है. यू मे बी सीटेड. आप बैठ सकते हैं. ब्रदर ब्रैनम नबी. ही स्पीकिंग एंड प्रेइंग अबाउट द मिनिस्टर्स. और वो सेवकों के लिए और बोल रहा और प्रार्थना कर रहा है. आई प्रे दैट ईच ऑफ दीज मिनिस्टर्स इन हियर. और जो मैं प्रार्थना करता हूँ कि हर एक सेवक जो यहाँ है. दीज मिनिस्टर इन स्पिरिट्स. और वो सेवक सेवा करने वाली आत्माएं. God hear my prayer. और परमेश्वर की प्रार्थना मेरी प्रार्थना सुन. I pray. और मैं प्रार्थना करता हूँ. That you will purge the gift that's in them. और तुम उन जो उन वरदानों को जो उनमें है प्रमाणित करेगा. But Abraham. नबी. Is praying for the ministers. वो सेवकों के लिए प्रार्थना कर रहा है. And he is asking God. और वो कह रहा है परमेश्वर को. That God purge the gift. के वो वरदान को जो उनमें है. That is in them. जो उनमें है. He says, if they're evangelists, अगर वो सुसमाचार सुनाने वाला, make them better evangelists. और उसे और ज्यादा अच्छा सुसमाचार वाला बना. If they are preachers, अगर वो प्रचारक हैं, make them better preachers. और उन्हें अच्छा प्रचारक बना. If they are pastors, अगर वो पास्टर हैं, make them better pastors. और अच्छा प्रचारक पास्टर बना. God grant, और परमेश्वर, that they be filled with the spirit of God. और वो नबी प्रार्थना कर रहा है कि परमेश्वर उन सेवकों को अपनी आत्मा से भर दे. And will be energized, ताकि वो And have power to minister with. और ताकि वो सेवकाई के लिए सामर्थ्य उनके पास हो. So Brother Branham, इसे नबी, he understood, वो समझ गया, that the minister, कि सेवक, their gift must be purged. और उनमें जो वरदान है और भी अच्छे से आने चाहिए. Now I know, मैं जानता हूँ, we don't hear much about that. मैं जानता हूँ आपने इसके बारे में ज्यादा नहीं सुना होगा. We have fivefold. आपने यही सुना होगा पांच प्रकार की सेवकाई. आपको ये पांच प्रकार की सेवकाई को सुना है. Listen to the fivefold. और सिर्फ पांच प्रकार की सेवकाई को सुने. Who is fivefold? पांच प्रकार की सेवकाई कौन है? Who is not in the fivefold? और कौन है जो पांच प्रकार की सेवकाई में है? But that's not what we're talking about. ये नहीं हम जो बात कर रहे हैं. We are talking about the gift. हम बात कर रहे हैं वरदानों के. Being purged. और जो उनमें है और भी अच्छे से काम करें. Amen. The minister's gift और जो सेवकों में वरदान है must be
purged. Oh, hallelujah. Could the ministers in the house say amen? Oh, क्या सेवक यहाँ पे आमीन कह सकते हैं? Oh, hey. Hallelujah. Listen to Brother Branham. Oh, भाई ब्रानम की सुने. The church is weak. और जो कलीसिया है वो कमजोर है. We are broke up. और हम टूट गए हैं. We are separated. हम अलग अलग हो रहे हैं. Yeah, it is. सुने. But it got to be that way. लेकिन इसे ऐसा ही होना है. He was talking about Methodists and Baptists. He said, must be that way. उसे मेथोडिस्ट बैप्टिस्ट के बारे में कह रहा था ऐसा होना ही है. Because there will come a message. क्योंकि एक संदेश आएगा. And that message. और वो संदेश. Will straighten all that up. वो सब को ठीक करेगा. And bring it to one Lord. और एक परमेश्वर पे लेके आएगा. One faith. एक विश्वास पर. One baptism. एक बपतिस्मे पर. Hallelujah. Hallelujah. So this is what the seven seals. और इसलिए सात मोहरे. And the seven thunders. सात गर्जन. Is supposed to produce. और इसे यही उत्पादित करना है. Not 20 different messages. और सिर्फ 20 अलग अलग संदेश नहीं. But one faith. लेकिन एक विश्वास. One Lord. एक प्रभु. One baptism. एक परमेश्वर. Another Ephesians. और एक इफिसुस. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. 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 Amen. Oh, give the Lord a shout. Oh, परमेश्वर के लिए चिल्लाएं. Hallelujah. This is Brother Branham. Oh, ये नबी है, कह रहा है. He is praying. Hello. He's praying. वो प्रार्थना कर रहा है. He said, Father, we realize the church. और हम वो कह रहा है पिता हम जान गए कि कलीसिया has come to justification. और वो धर्मी ठहराने तक पहुंच गई है. Sanctification. पवित्रीकरण तक पहुंच गई है. Receiving the Holy Spirit. और पवित्र आत्मा पानी पर पहुंच गई है. Now the stones. लेकिन अब जो पत्थर हैं. Are being honed down. और जो उन्हें काटना झाड़ना है. For the fitting of the ministry of Jesus Christ. ताकि यीशु मसीह की सेवकाई में अच्छे से फिट हो पाए. Amen. So, Brother Ulu have a ministry. Bhai Ulu ke paas ek sevkai hai. Avinashi have a ministry. Mere paas ek sevkai hai. But Alok, all the ministers that Bhai Alok ke paas sabke paas ek sevkai hai. But we are not talking about our ministry. Lekin hum apni sevkai ke bare mein baat nahi kar rahe. He is not talking about my ministry. वो मेरी सेवकाई में बारे में बात नहीं कर रहा. He said the stones. लेकिन वो कह रहा है पत्थर. Have to be honed. उसे अच्छे से करना काटना झाड़ना है. To fit the ministry of Jesus Christ. ताकि यीशु मसीह के सेवकाई के साथ अच्छे से जुड़ पाएं. So this fivefold ministry. So ये पांच प्रकार की सेवकाई. It's not my own. ये मेरी अकेले की नहीं है. Or Brother Ulu own. और भाई उल्लू की नहीं है. Or any man own. किसी मनुष्य की नहीं है. The fivefold ministry. पांच प्रकार की सेवकाई. It's the ministry of Jesus Christ. ये यीशु मसीह की सेवकाई है. Hold it. रुके. Hold it. रुके. In the form of evangelist. और एक प्रचारक के रूप में. It's the ministry of Jesus Christ. ये यीशु मसीह की सेवकाई है. In the form of a pastor. और एक पास्टर के रूप में. It's the ministry of Jesus Christ. ये यीशु मसीह की सेवकाई है. In the form of an apostle. और एक प्रेरित के रूप में. Or prophet. और नबी के रूप में. Or teacher. और उपदेशक के रूप में. It's not the man. और ये मनुष्य नहीं है. It's the ministry of Jesus Christ. ये यीशु मसीह की सेवकाई है. Jesus Christ. और यीशु मसीह. Will not be a message pope. वो मैसेज का पोप नहीं होना चाहता. Jesus Christ. यीशु मसीह. Will not be an archbishop. और वो आर्कबिशप नहीं होना चाहता. Or a bishop. वो एक बिशप नहीं होना चाहता. Because Jesus Christ. क्योंकि यीशु मसीह. Is the same. क्योंकि वो एक सा है. Yesterday. कल. Today. आज. And forever. Are you going to युग. So the fivefold ministry. इसलिए यीशु मसीह की पांच प्रकार की सेवकाई. Will be. वो होगी. The ministry. वो यीशु मसीह की सेवकाई. Of Jesus Christ. यीशु मसीह की सेवकाई होगी. There's a fivefold ministry here. और अभी भी पांच प्रकार की सेवकाई है. Oh, hallelujah. Glory. Hallelujah. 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 Glory to God. So we cannot say. हम ये नहीं कह सकते. That we are fivefold minister. कि हम पांच प्रकार के सेवक हैं. We have to say. हम कह सकते हैं. According to what has been interpreted. वैसे जैसे अनुवाद किया गया है. By William Branham, seven seal, seven thunder message. जैसे नबी के सात गर्जन सात मोहर संदेश के द्वारा अनुवाद किया गया है. Everybody is faithful minister. सब पांच प्रकार के सेवक हैं. Until the prophet come. जब
जब तक कि नबी नहीं आया. So the prophet, so नबी have to interpret, उसे अनुवाद करना था. Ephesians 4, इफिसियों 4 को. God has परमेश्वर set, परमेश्वर नहीं भेज सकता था. God सब have set in the church, जो अपनी कलीसिया में बैठे हैं. Not man set, वो जो मनुष्य के द्वारा सेट नहीं किए गए. God set, जो परमेश्वर भेजता है. Listen to this. इसे सुने. In the stature of a perfect man. और सिद्ध मनुष्य का डील डोल. But Abraham. और नबी कहता है. He's talking about Matthew 5:48. Matthew 5:48. वो मत्ती 5:48 के बारे में कहता है. Be therefore perfect. इसलिए सिद्ध बनो. As your Father in heaven is perfect. क्योंकि जैसे तुम्हारे स्वर्ग के पिता सिद्ध है. Then he said. और फिर वो कहता है. Let's turn to Ephesians 4. आओ हम इफिसियों 4 पर जाएं. And he began to read the scriptures. और वो वचन को पढ़ने लगता है. And he gave some apostles. और उसने कुछ प्रेरितों को दिया. Some prophets. कुछ को नबी करके नियुक्त किया. कुछ सुसमाचार सुनाने वाले करके नियुक्त किया. Some pastors. कईयों को पास्टर नियुक्त किया. For the perfecting of the saints. ताकि पवित्र लोग सिद्ध हो जाएं. Who are the saints? कौन पवित्र है? The sanctified ones. जो पवित्र किए हुए लोग हैं. Perfecting of the saints. और पवित्र लोगों की सिद्धता के लिए. Now here we go. और सुने. For the work of the ministry, क्योंकि सेवकाई का काम. The ministry of Jesus Christ, वो जो यीशु मसीह की सेवकाई है. So right here, अब यहाँ पे Brother Branham changed the whole thing, नबी ने पूरी बात को चेंज कर दिया. And identify, और पहचान दी. That this ministry, कि ये सेवकाई. Is not man's ministry, कि ये किसी मनुष्य की सेवकाई नहीं है. This fivefold ministry, ये पांच प्रकार की सेवकाई. Is not some brother say, I'm a fivefold minister because I preach in the conventions. ये ऐसा नहीं एक भाई कहे कि मैं पांच प्रकार के मैं सेवक सेवकाई में हूँ क्योंकि मैं कन्वेंशन में प्रचार करता हूँ. This ministry, ये सेवकाई. Is that I'm a fivefold minister. और ये ऐसा नहीं है मैं पांच प्रकार का सेवक हूँ. Because I preach mysteries, कि मैं भेदों को प्रचार करता हूँ. Paul answered that. और पौलुस ने इसका जवाब दिया. Paul said, Though I know all mysteries. और जब मैं पौलुस कहता है कि सब भेदों को जान लूं. Though I have all knowledge. कि मैं सब ज्ञान को ले लूं. I am nothing without the Holy Ghost itself. और मैं पवित्र के अलावा कुछ नहीं हूं. So knowledge. क्योंकि ज्ञान. Explaining mysteries. और भेदों को बताना. Written ones. और जो लिखी गई हैं. And hidden ones. जो छुपी हुई हैं. That does not make a man fivefold. और ऐसे परमेश्वर पांच प्रकार की सेवकाई को नहीं बनाता. Speaking things. और बोलना. Hard to understand. और इसे समझना है. Does not make a man a fivefold minister. ये पांच प्रकार की सेवकाई को नहीं बनाता. There's a fivefold ministry yet. अभी भी पांच प्रकार की सेवकाई है. Oh hallelujah, hallelujah. Glory to God. Praise His wonderful name. Hallelujah. Hallelujah. Brother Branham. Oh, by Branham. Such a perfect man. He's a lust for money. Oh, जो पैसे का लालच. Lust for big things. और बड़ी बातों का लालच. Lust for popularity. और ऊपर होने का. These things are dead to the believer. और वह एक विश्वासी के लिए मरी हुई हैं. We don't care. हम ये परवाह नहीं करते. A tent or a cottage. Oh. Amen. A tent or a cut. Why should I live or die? या मैं जीऊँ या मरूँ? Sink or drown. और बीमार हूँ या चाहूँ? This is the thing I'm interested in. ये वो बात है जिसमें मुझे रुचि है. The kingdom of God. परमेश्वर का राज्य. Where I maintain my home. जहाँ मेरा घर मैं बना के रखूँ. Where I maintain my family. जहाँ मैं अपने परिवार को बना के रखूँ. Let me maintain Christ. और आओ हम मसीह को बनाए रखें. Then he said. और जब फिर वो कहता है. Build me up into this. और Build me up, Lord, into this. और आओ परमेश्वर इस बात को ऐसे बना. Let Christ be my head. कि यीशु मसीह मेरा सिर हो. My faith that's in Him. और मेरा विश्वास जो उसमें है. Let virtue. और वो सद्गुण. Knowledge. वो ज्ञान. Temperance. वो संयम. Brotherly kindness. और वो भाईचारा. Work in me, O Lord, is my prayer. और वो मेरे में काम करें ये मेरी प्रार्थना है परमेश्वर. Let Christ's virtue. और कि मसीह का सामर्थ. His knowledge. उसकी ज्ञान. Flow out. Oh, bahe. That I might be able to teach those. ताकि मैं उन लोगों को सिखा पाऊँ. Listen to what he asks for. और देखिए वो क्या कहता है. He's asking. वो कह रहा है. Let Christ's virtue. कि मसीह की सामर्थ. His knowledge. उसका ज्ञान. Flow out. वो बहे. That I might teach. कि मैं लोगों को सिखा पाऊँ. He is not talking about his knowledge. वो ये नहीं कह रहा मेरी ज्ञान. He is not talking about his virtue. वो अपनी सामर्थ के बारे में नहीं कह रहा. So virtue. किसे सामर्थ. Power.
power for service must come upon the bride. Acts 1:8. You shall receive power after the Holy Ghost come upon you. Virtue, samarth, power, samarth must come upon you. तुम्हारे ऊपर आनी है that you can claim कि ताकि आप दावा करें knowledge आप ज्ञान को temperance और संयम को patience धीरज को godliness भक्ति को virtue power must come और सेव सद्गुण की सामर्थ को आना है that we can be formed into the word image ताकि हम वचन के स्वरूप में बने oh glory to God are you with me क्या मेरे साथ हैं all of that लेकिन वो सब बातें before a son is adopted ये सब बातें इससे पहले होती हैं जबकि एक पुत्र का लालपालन होता है हालेलुया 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 glory to God हालेलुया in other words दूसरे शब्दों में virtue सामर्थ is not adoption वो लालपालन नहीं है virtue power सद्गुण की सामर्थ is not an adopted son वो एक लालपालन पुत्र नहीं है it's a son वो एक पुत्र है that has been empowered जिसे सामर्थ दी गई है to go into service जो सेवा में भेजा गया है to add the rest of the life ताकि वो बाकी के जीवन को बढ़ा सके power have to come एक सामर्थ को आना है for us to grow ताकि हम बढ़ पाए Jesus, यीशु मसीह, he grew in grace and knowledge. और वो अनुग्रह में और ज्ञान में बढ़ता गया. And after he was tested, और इसके बाद जबकि उसकी परीक्षा हुई, God took him aside. और परमेश्वर उसको अलग ले गया. And said, "This is my son." और उसने कहा, ये मेरा प्रिय पुत्र है. Yeah, him. इसकी सुनो. Listen to him. इसकी सुनो. Not some man called some man on the phone. और ये ऐसा नहीं है कि कोई मनुष्य किसी मनुष्य को कॉल करे. This is God. लेकिन ये परमेश्वर है. Saying, "This is my son." कहे कि ये मेरा पुत्र है. I put a robe on him. और वो उसको वस्त्र दे. The rainbow coat is over him. और एक सद्गुणों के सात रंगों का वस्त्र. Joseph rainbow coat. यूसुफ का सात गुणों का रंग सात रंगों का कोट. Joseph rainbow coat. यूसुफ का सात रंगों का वस्त्र. Is wrapped around him. और उसके आसपास हो. This is my son. ये मेरा पुत्र है. Do you believe that? क्या विश्वास करते हैं? Oh hallelujah, hallelujah. So Brother Branham, इसलिए भाई ब्रानम, let Christ's virtue, कि मसीह का सामर्थ, His knowledge, उसका ज्ञान, flow out, उसके उसमें से बहे, that I might be able to teach those, ताकि मैं उन लोगों को सिखा पाऊँ, for God has set into the church, जिन्हें लोगों को कलीसिया में रखा है, listen to the purpose now, और उसका मकसद देखें, God has set in the church. ताकि परमेश्वर कलीसिया में रखे apostles, प्रेरित prophets, नबी teachers सिखाने वाले pastors pastor evangelists सुसमाचार सुनाने वाले all for the perfecting of the saints ताकि ये पवित्र लोग सिद्ध किए जाएं here we go सुने and bringing all these virtues into it ताकि वो इन गुणों को लोगों में ले आए for that perfection ताकि उस सिद्धता के लिए of the coming of the son of god ताकि उस परमेश्वर के पुत्र के आगमन की fivefold ministry इसलिए पांच प्रकार की सेवकाई is to bring the virtues और इन गुणों को लाना है into the people पांच प्रकार की सेवकाई ने गुणों को लोगों में लाना है Listen to this. सुने A man cannot give what he don't have. एक मनुष्य वो आपको नहीं दे सकता जो उसके पास नहीं है A man can't give virtues. एक मनुष्य आपको गुण नहीं दे सकता If he don't have virtues. अगर उसके पास खुद नहीं है He has to have it. पहले उसके पास होना है to give it. आपको देने के लिए He has to have it. उसके पास होना है to give it. आपको देने के लिए Peter said, पत्रस ने कहा था Silver and gold, सोना और चांदी have I none, मेरे पास नहीं है but such as I have, लेकिन जो मेरे पास है such as I have, जो मेरे पास है such as I have, जो मेरे पास है I give it unto thee. मैं तुम्हें ये देता हूँ There's a fivefold ministry yet. अभी भी पांच प्रकार की सेवकाई है. It looked like this modern day fivefold only have talk and argument. ऐसा लगता है पांच प्रकार की सेव सिर्फ बहस करने के लिए बातों में है. That is not the fivefold God talking about. और वो पांच प्रकार की सेवकाई नहीं है जो हम बात कर रहे हैं. This is the fivefold. ये पांच प्रकार की सेवकाई है. As interpreted. जैसे अनुवाद किया गया है. By that Malachi 4 prophet. और मलाकी चार के द्वारा. This is the fivefold ministry. ये वो पांच प्रकार की सेवकाई है. This is according. वो टू द प्रॉफिट प्रोफेसी
ये नबी की भविष्यवाणी के अनुसार है. ministry yet. अभी भी परमप्रकार की सेवकाई है. Oh glory, hallelujah. Oh glory to God. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Glory. Mahima. Hallelujah. Hallelujah. I feel the Holy Ghost. Oh, pavitra atma ko mehsoos kare. Hallelujah. Hey, hallelujah. Hallelujah. I feel the Holy Ghost. Pavitra atma ko mehsoos kare. Moving in the camp. Oh, usme vishwas kare. Hallelujah. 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 I feel the fire. Main mehsoos karta hu ki aap Holy Ghost fire. आज यहाँ है. It's here tonight. आज रात यहाँ है. India, it is here. ओ भारत वो आ गया है. India, it is here. वो आ गया है. This is the Holy Ghost. ये पवित्र आत्मा है. You may be seated. आप बैठ सकते हैं. But Abraham said. नबी ने कहा. When the son. जब पुत्र. Is approved by God. जब वो परमेश्वर के द्वारा प्रमाणित होता है, God take him aside, परमेश्वर उसे अलग ले जाता है, and visit him with an angel, और उसे एक दूत के साथ मिलाता है. Not visit him with another minister, वो किसी दूसरे सेवक के साथ नहीं मिलाता. Not the minister's association come and visit him. Oh, koi sevak ka group unka kabhi nahi. No. Aisa nahi hai. God, Parmeshwar takes his son aside. Apne putr ko alag karta hai. Visit him with an angel. Ek dut ke saath milta hai. Give him a gift. Use ek vardaan deta hai. Give him a power. Oh, use samarth deta hai. Let the whole world know. Taki puri duniya ye jaan le. I am with that man. Ke wo parmeshwar ke saath mila hai. I am with that son. Ke main us manushya ke saath hu. That is what God does. Ye parmeshwar karta hai. Amen. So Brother Branham said, the gift of God परमेश्वर का वरदान is the Holy Spirit वो पवित्र आत्मा है coming down वो नीचे जो नीचे आता है in the form of an angel एक दूत के रूप में. So when Brother Branham is preaching और जब नबी प्रचार करता है and he is finished preaching वो प्रचार खत्म करता है he would wait वो रुकता था and he said you know what I'm waiting on वो कहता था आप जानते हैं मैं किसके लिए रुका हूँ waiting on the angel of the Lord मैं रुका हूँ कि दूत आए and all of a sudden अचानक he would say he is here वो अचानक कहता था वो दूत यहाँ है he is here वो दूत यहाँ है he is here वो दूत यहाँ है I take every spirit और वो फिर हर एक आत्मा को under my control वो अपने कंट्रोल में लेता था for the glory of God परमेश्वर की महिमा के लिए hallelujah because the angel क्योंकि दूत is in the camp वो छावनी में है have you seen that lately no can you repeat bro? There's a fivefold have you seen that recently क्या आपने कुछ ही दिनों पहले वो देखा No. नहीं. There's a fivefold ministry yet. अभी भी पांच प्रकार की सेवकाई है. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. So no man इसलिए कोई मनुष्य could come and tell me वो मुझसे आकर कह सकता है He's preaching a lot of his mysteries these days. कि वो इन दिनों बहुत सी गुप्त भेदों को प्रचार कर रहा है. Yeah, but what about your life? लेकिन आपके जीवन के बारे में क्या? You see, some of them, their life mysterious. कईयों का जीवन ही भेद भरा होता है they preach in mysteries, वो भेद को बताते हैं but they have a mysterious life. लेकिन वो उनका जीवन खुद का भेद भरा होता And है that is what we want to see. लेकिन वो है जो हम देखना चाहते हैं Because it will be Jesus क्योंकि वो एक यीशु होगा in these men. वो इन मनुष्यों में Oh, hallelujah. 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 Oh, glory. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Why? Okay. From the guide. This is the guide. मार्गदर्शक संदेश में. And this is the message Brother Branham preached. और ये वो संदेश है जो नबी ने प्रचार किया. After the statue of a perfect man. सिद्ध मनुष्य का डील डोल के बाद.
The statue of Perfect Man was in the morning. The guide was in the evening. और मार्गदर्शक उस शाम को प्रचार किया. This is what he said. और ये वो कहता है. Now remember. और याद रखें. The Holy Spirit. पवित्र आत्मा. Cannot cap the building of God. वो परमेश्वर की इमारत को तब तक नहीं ढांप सकता. Till these things are operated by the Spirit. जब तक कि ये बातें आत्मा के द्वारा कार्य ना करती हूं. And he's referring to the seven virtues. और वो सात गुणों के बारे में बोल रहा है. In other words, दूसरे शब्दों में, it cannot operate by revelation. कि वो प्रकाशन के द्वारा कार्य नहीं कर सकते. The Spirit, और आत्मा, must come in us. वो हमारे अंदर आना है. Must come into you. आपके अंदर आना है. To begin to operate virtues. ताकि इन गुणों को कार्य में लाएं. Your operating virtue. आपके जो गुण कार्य कर रहे होंगे, operating brotherly kindness, और आपका जो भाईचारा कार्य कर रहा होगा, operating temperance, और आपका संयम कार्य कर रहा होगा, it is moving in your being, और वो आपके अंदर से आएगा, you are being tested, आपकी परीक्षा की जाएगी, you are being tried, और आपकी परीक्षा की जाएगी, and virtue is coming out, और वो सामर्थ बाहर आएगी, godliness is coming out, और वो भक्ति बाहर आएगी, brotherly kindness is coming out, भाईचारा बाहर आएगा, by the spirit, और आत्मा के द्वारा, oh hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. So therefore, इसलिए, these virtues इन गुणों को, must be manifested, isn't that right? और इन्हें आपके अंदर प्रकट होना है. But Abraham, नबी, what was the Holy Ghost does? पवित्र आत्मा क्या करता है? He said the Holy Ghost, और वो कहता है पवित्र आत्मा, by the restoration of his very person being here, जो उसके व्यक्ति का फिर से लौटाया जाना जो यहाँ है. In other words, not a part justification. वो सिर्फ एक भाग नहीं जो धर्मी ठहराना है. Not a part sanctification. वो एक पवित्रीकरण का भाग नहीं. Not a part Pentecostal. और एक पार्ट जो पेंटिकॉस्टल नहीं. But the person of the Holy Ghost. लेकिन पवित्र आत्मा का व्यक्ति. Coming into the church. वो कलीसिया के अंदर आना है. To perform signs. ताकि चिन्हों को करे. Wonders. चमत्कारों को करे. Miracles. आश्चर्यकर्म को करे. Hallelujah. Glory to God. Now hear this bump. और इस बम्प को सुने. From a message called ordination. और जो नियुक्त किया जाना है इस संदेश से. Are you ready? क्या आप तैयार हैं? These virtues, इन गुणों को, has to be in there, आपके अंदर होना है, before the capstone will even come on it. ताकि इससे पहले चोटी का पत्थर आए इन गुणों को आपके अंदर होना है. Amen. So before a man, इससे पहले कि मनुष्य, claims to be a fivefold minister, इससे पहले कि मनुष्य दावा करे कि मैं पांच प्रकार का सेवक हूं, these virtues, इन गुणों को, must be in there, वो उनको अंदर होना है. So if I punch him, और अगर मैं उन्हें मारता हूं, we will see what's in him, मैं देखूंगा उसके अंदर क्या है. Did you get that? क्या आपने समझा इसे? If he has those virtues, अगर मेरे पास वो गुण है, and I punch him, और मैं उसे मुक्का मारता हूं, we will see what is in him, मैं देखूंगा कि उसके अंदर क्या है, how he behaves, कि वो कैसे व्यवहार करता है, how he acts, कि वो कैसे कार्य करता if है, I punch him, अगर मैं मुक्का मारता हूं, he has the virtues in him, अगर उनके अंदर गुण है, Christ will come out, वो मसीह बाहर आएगा और क्षमा करेगा. But if he, लेकिन अगर मैं, start the fight with me, और अगर मैं फिर से उसे मुक्का मारता हूं, we know, वो जानता है, that's not Jesus, वो मसीह नहीं है. Oh, give the Lord a shout, और परमेश्वर के लिए चिल्लाएं. So watch, सुने, Brother Branham, नबी, you might shout, आप चिल्लाएं, you might sing, आप गाएं, you might speak with tongues, आप अन्य भाषाओं में बोलें, you might dance, आप नाचें, that has nothing to do with it, इसका कोई भी लेना देना नहीं है. No, no, hear the bomb, बम को सुने, until these things, जब तक कि ये बातें, are scripturally proven, जो वचन के द्वारा प्रमाणित है, and sealed into you, आपके अंदर मोहर बंद नहीं होती. So a man cannot come here, और एक मनुष्य यहाँ नहीं आ सकता, and say, I have the seven virtues, और कहेगा मेरे पास सात गुण हैं. We would say, really? हम कहेंगे सच में? A
Until the test comes, और जब तक की परीक्षा नहीं आती, we don't know what he has. हम नहीं जानते उसके पास है कि नहीं. That is what he claims. लेकिन ये वो है वो जो वो दावा करता है. He claimed that. वो दावा करता है. For example, एक उदाहरण के लिए, the man at the gate called beautiful. वो सुंदर नाम फाटक पर वो मनुष्य था. He was crippled. वो लंगड़ा था. He has no money. और उसके पास पैसा नहीं था. And Peter, और पत्रस, even though he was an apostle, जबकि वो एक प्रेरित भी था, he had no money too. उसके पास भी पैसे नहीं थे. So when the man looking for some rupees, जबकि वो मनुष्य किसी रुपए के लिए देख रहा था, he said, rupees I don't have. पत्रस ने कहा मेरे पास पैसे नहीं है, but such as I have, लेकिन जो मेरे पास है. Now watch. देखे रुके. If Peter didn't have it, अगर पत्रस के पास नहीं थे, he have to say, look a book. Oh, उसे आगे ये ले संदेश. Read that. इसे पढ़. Look a tape. और इस was. Listen to that. इस टेप को सुन. But that wasn't tape time. लेकिन वो संदेश देने का समय नहीं था. That wasn't reading time. वो संदेश पढ़ने का समय नहीं था. That was the time to unveil God. लेकिन वो That was the time. लेकिन वो समय था to unveil God. कि परमेश्वर का बेपर्दा हो. God. Amen. परमेश्वर. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. God was veiled in Peter. परमेश्वर पत्रस के अंदर पर्दा था. But nobody knew that. लेकिन कोई भी नहीं ये जानता था. In the upper room. लेकिन ऊपरी कोठरी में. There was stagger like drunk man. और वो एक पियकड़ की तरह ऐसा कर रहा था. Stagger like drunk man. वो ऐसा कर रहा था. Stagger like drunk man. वो ऐसे गहरा पी हुई है. But Abraham said. नबी कहता है. When the devil heard about that. जब शैतान ने उसके बारे में सुना. The devil said, forget that. शैतान ने कहा भूल जाओ उसे. That means nothing. वो कुछ भी नहीं है. ऐसा टहलना कुछ भी नहीं है. They must be drinking. वो पी हुई होगी उसने. You see, that didn't bother the devil. उसका ऐसा करना शैतान को कुछ कर नहीं पाया. You shaking and falling down, that doesn't bother the devil. अगर आप ऐसे करते हैं वो शैतान को कुछ करता नहीं है. But when Peter, लेकिन जब पत्रस, with God veiled, और परमेश्वर उसके अंदर पर्दा था, silver and gold, उसने कहा सोना और चांदी have I none, मेरे पास नहीं है, but such as I have, लेकिन जो मेरे पास I है, give it unto you, मैं तुम्हें देता हूँ. When that man, और जब वो मनुष्य walked up. ऊपर उठा. The devil said, we have to stop that. और शैतान कहता हमें ये रोकना होगा. That. हमें ये रोकना होगा. That is Jesus. ये फिर से यीशु है. That is Jesus. फिर से यीशु है. That is. ये है. The ministry of Jesus Christ. ये यीशु मसीह की सेवकाई है. Amen. Remember. याद रखें, पीटर मिनिस्ट्री, पत्रस की सेवकाई, डिनाई क्राइस्ट, उसने यीशु का इंकार किया. पीटर मिनिस्ट्री, पत्रस की सेवकाई, he drew a sword, उसने तलवार को निकाला, and cut off a man's ear, और उसके मनुष्य का, उस सोल्जर का, उस सिपाही का कान काटा. पीटर्स मिनिस्ट्री, ये सब पत्रस की सेवकाई में था. But silver and gold, लेकिन सोना और चांदी, such as I have, लेकिन जो मेरे पास है, Jesus ministry, वो यीशु है उसके पास. Oh, my man. Hallelujah. Hallelujah. So don't be deceived. इसलिए भरमाए ना जाओ. Don't let no man deceive you. और कोई भी मनुष्य आपको भरमाए ना. And say you have to listen to him. और आपको इससे कहेंगे आपको किस सुने. Because he's in the fivefold ministry. कि वो पांच प्रकार का सेवक है. We say no. हम कहेंगे नहीं. There's a fivefold ministry yet. अभी भी पांच प्रकार की सेवकाई है. So these virtues इसलिए ये गुण have to be scripturally proven
और इससे वचन के द्वारा प्रमाणित किया जाना चाहिए. In other words, दूसरे शब्दों में, the Holy Spirit, पवित्र आत्मा, have to lead you, और उसे आपकी अगुवाई करनी है, into your place of trial, आपके परखने के स्थान में, that you can be formed into the word image, ताकि आप वचन के स्वरूप में बन पाएं. Hallelujah, are you with me now? क्या मेरे साथ हैं आज रात? Oh, praise the name of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. In adoption. और लपालपन संदेश में But Abraham, नबी कहता है, he said, God, उसे कहता है परमेश्वर, trying to place his church in position, और वो अपने चर्च को अपनी कलीसिया को उसके स्थान पे रख रहा है, to manifest himself, ताकि अपने आप को प्रकट कर पाए, get in one, ताकि एक हो पाए, one, एक हो पाए, anyone, कोई भी, someone, कोई भी, he will get somebody, वो किसी को लेगा, that he can work through, ताकि जिसके द्वारा वो कार्य कर पाए, and can say, और वो कह सके, there is my spirit flowing freely, यहाँ मेरा आत्मा आजादी से बह रहा है, there is my spirit, और यहाँ मेरा आत्मा flowing बह रहा है, freely आजादी से, God परमेश्वर wants to manifest himself, वो अपने आप को प्रकट करना चाहता है, notice. ध्यान दें, we have been under the ministry of the word, हमें हम वचन की सेवकाई के अंदर हैं, for over 50 years, लगभग 50 साल से, word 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 word, वचन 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 वचन, but now, लेकिन अब, we have to move into, आप आपको बढ़ना होगा, the ministry of the spirit, आत्मा की सेवकाई में, there is my spirit, यहाँ मेरा आत्मा है, flowing, जो बह रहा है, freely, आजादी से, this is the time, ये वो समय है, this is the season, ये वो समय है, oh hallelujah, amen, watch, देखें. When God get one, जब परमेश्वर एक को लेता है, get another one, और वो भाई नबी कहता है वो दूसरे को लेता है, and place him, और उसे उसके स्थान पर रखता है, I can place him, और मैं उसे स्थान पर रखता हूँ, adoption, लपालकपन, placing, स्थान पर रखा जाना, manifesting, प्रकट किया जाना, put a ceremony on him, और एक सभा को रखे, visit him with an angel, एक दूत के साथ उसे मिलाए, now watch, देखें. If he's making up something, अगर वो कुछ बना रहा है, it won't work. वो कार्य नहीं करेगा. A man come and give a testimony. और एक मनुष्य आता अपनी गवाही देता है. The angel spoke to him. कि एक दूत ने उससे बात की. And he comes to the church. और वो कलीसिया में आता है. We say, what did the angel tell you? और हम कहेंगे कि उस दूत ने तुमसे क्या कहा? He said, the angel tell me I'm a fivefold minister. वो कहेगा कि वो दूत मुझसे कहता है कि पांच प्रकार का सेवक हूँ. We will tell him to go and his angel. और हम कहेंगे अपने दूत के साथ चले जा, tell him, go with your angel. बाहर जा अपने दूत के साथ, because that's not how you become a fivefold minister. और ये ऐसे नहीं, ऐसे अपन प्रकार के से कहीं भी नहीं आते, it doesn't work that way. ये ऐसे कार्य नहीं करता. Hallelujah. This is not a testimony fivefold. ये कोई पांच प्रकार की सेवकाई की गवाही नहीं है. Dear brother so and so, वो भाई वो, I love your preaching, मैं आपके प्रचार को पसंद करता हूँ. And we say, you see, और हम कहेंगे देखा, the people love us, और परमेश्वर लोग हमसे प्रेम करते हैं. We are fivefold, मैं पांच प्रकार की सेवकाई में हूँ. We get in testimonies, और हमारे पास गवाहियाँ होगी from the people, और लोगों की. I get blessed, और मैं आशीषित हूँ. I like how you say it, और हम कहेंगे. I like how you preach it, और जो कैसा प्रचार करते हैं पसंद करता हूँ. A man a fivefold, ये ऐसे एक मनुष्य पांच प्रकार की सेवकाई में नहीं है. ये ऐसा ऐसे नबी ने नहीं कहा. We have to say it, हमें कहना होगा, as interpreted by the prophet, हमें वैसे ही कहना होगा जैसे मलाकीचा ने अनुवाद किया है. ministry yet, एक पांच प्रकार की सेवकाई अभी है. Hallelujah, hallelujah, watch, देखें. If he's making up something, अगर वो कुछ बनाना चाह रहा है, it won't work, वो कार्य नहीं करेगा. I mean manifestation of sons of God, और हम चाहते हैं कि वो कुछ प्रकटीकरण हो वहाँ. When God manifests himself, जबकि परमेश्वर अपने आप को प्रकट करे, and he sends him out, और उसको भेजे बाहर, he sends him out, परमेश्वर उसको बाहर भेजे. God sends the man out, परमेश्वर उस सेवक को बाहर भेजे. That's why Paul said, ऐसा ही पौलुस ने कहा, Paul, an apostle of Jesus Christ. That's Paul said. ऐसे ही पौलुस ने कहा, I'm an apostle of Jesus Christ. मैं यीशु मसीह का प्रेरित हूँ. Now watch. What the man say is truth.
जो मनुष्य कहता है कि वो सत्य है What he does is the truth. जो वो करता है वो सत्य होगा Listen to the prophet. सुने नबी की What does he does? What he does? वो क्या करता है He manifests Christ. वो मसीह को प्रकट करता है Notice. देखें He did not say he preaches mysteries. वो ये नहीं कह रहा है कि भेदों का प्रचार कर रहा है He says. वो कहता है The man manifests Christ. कि मनुष्य मसीह को प्रकट करे The man मनुष्य must manifest Christ. वो मसीह को प्रकट करना ही होगा How do you judge him? आप कैसे उसका न्याय करेंगे By the way he stays with the word. कि कैसे वो वचन के साथ रहता है That is how you judge all men. आप ऐसे ही उसको परख सकते हैं You don't judge a man. आप ऐसे मनुष्य को परख नहीं सकते Because he is not with this group. कि वो एक इस ग्रुप के साथ नहीं है Or not with this minister. कि वो एक सेवक के साथ नहीं है You don't judge a man by that. आप ऐसे उसकी परख नहीं कर सकते You judge a man. लेकिन आप ऐसे परख कर सकते हैं He stays with the word. कि वो वचन के साथ कैसे रहता है Oh, hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. परमेश्वर के नाम की महिमा हो Praise the name of the Lord. Are you with me? क्या आप मेरे साथ हैं Hallelujah. Hallelujah. So this is some inspiration और एक प्रेरणा है that Brother Coleman had shared जो भाई कोलमैन ने that was right with the word जो वचन के बिल्कुल साथ ही ये प्रेरणा भाई कोलमैन जो बताते हैं and I want to speak back some of that to you और मैं कुछ बातों को बताऊंगा and he was saying something here और वो यहाँ कुछ कह रहा था he was saying that the fivefold ministry के पांडुरंगा की सेवकाई has been teaching the word of God वो वचन को सिखा रही है And with the ministry of the word, कि वचन की सेवकाई के द्वारा, will come forth under the ministry of the spirit, ताकि वो वचन की सेवकाई आत्मा की सेवकाई के साथ अंदर आए, to quicken the word to the bride, ताकि दुल्हन में उस वचन को जिलाए. Now hear how scriptural, देखें कैसे वचन के अनुसार है. This inspiration is, ये प्रेरणा. Listen to what he is saying here. देखें कि नबी भाई कोलमैन क्या कहते हैं. Speaking about the fivefold ministry. पांडुरंगा की सेवकाई में भाई कोलमैन कैसे कहते हैं. They can only come forth by the dynamics. वो सिर्फ गतिविधि द्वारा ही बाहर आ सकते हैं. There is no other way. कोई भी दूसरा रास्ता नहीं है. For the fivefold to come forth. कि पांडुरंगा की सेवकाई को बाहर आने के लिए. They can only come forth by dynamics. एक ही रास्ता है वो है गति की. They can do nothing in themselves. वो अपने आप में कुछ नहीं है. This fivefold manifested son's ministry. ये पांच प्रकार की सेवकाई जो परमेश्वर के पुत्र का प्रकट होना होगा. Must come true number one. ऐसा होगा नंबर एक. They must be born again. वो फिर से नया जन्म पाए. By the baptism of the Holy Ghost. पवित्र आत्मा के बपतिस्मे के द्वारा. Number two. दूसरी बात. They'll have to go into a place of trying. उसे परखने के स्थान में जाना है. To add the life ताकि उस जीवन को बढ़ाएं of 2 Peter 1:4-7 और दूसरा पत्रस 1:4-7 तक that will have to be वो ऐसा होना है they have to have that life उनके पास वो जीवन होना ही है or they will not be the fivefold ministry और वो पांच प्रकार की सेवकाई में नहीं होंगे because that is Jesus क्योंकि वो यीशु है So the fivefold ministry. इसलिए पांच प्रकार की सेवकाई. That will be Jesus. वो यीशु होगी. The ministry of Jesus Christ. जो यीशु की सेवकाई होगी. Hallelujah. And then charity comes down. और जब प्रेम नीचे आता है. After they have been seasoned out. ताकि जब वो ऐसा होता है. Their behavior. और वो कैसा व्यवहार करते हैं. And so forth. ऐसा ही कुछ ओ ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड ओ उसके नाम की महिमा हो प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड ओ उसके नाम की महिमा सो दिस मिनिस्ट्री ऑफ जीसस क्राइस्ट ओ ऐसा यीशु मसीह की और सेवकाई विल बी डेमोंस्ट्रेटेड और वो प्रकट की जाएगी बाय वर्चू इन गुणों के द्वारा कमिंग आउट ऑफ द मिनिस्टर और ताकि एक सेवक से गुण बाहर आए जीसस सेड यीशु ने कहा व्हेन द वुमन टच हिम विद द ब्लड इशू और जो वो औरत जिसको लहू बहने की बीमारी थी वो यीशु के पास आई He said, Who touched my clothes? उसने यीशु ने कहा किसने मेरे वस्त्र को छुआ Because I felt virtue come out of me. मुझे ऐसा महसूस हुआ कि सामर्थ मुझसे निकली है The man, वो मनुष्य The minister, वो सेवक has to have virtue power. और उसके पास सद्गुण की सामर्थ होनी है In him, उसके अंदर that it could come out. ताकि वो बाहर आ पाए I will say it again. मैं फिर से कहता हूँ It must be in him. उसके अंदर होनी है सद्गुण की सामर्थ that it could flow out. ताकि वो बाहर आ पाए Oh, glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise God. Praise God. Brother Branham.
भाई ब्रानम इन अ मैसेज ऑफ ग्रेस और अनुग्रह के संदेश में आई एम ऑलमोस्ट फिनिश्ड मैं लगभग समाप्त कर चुका हूं ही वाज कोटिंग द स्क्रिप्चर और वो इस बाइबल की आयत को ऐसे बता रहा था नॉट बाय माइट और किसी मनुष्य के द्वारा नहीं नॉट बाय पावर और नाम मेरी बल या शक्ति के द्वारा बट बाय माय स्पिरिट लेकिन मेरे आत्मा के द्वारा एंड पर ब्रैनम और नबी वाज इंटरप्रेटिंग दैट स्क्रिप्चर और वो उसका उस आयत का ऐसे अनुवाद कर रहा था एंड दिस इज व्हाट ही सेड और ये है वो जो नबी ने कहा इफ यू विल थिंक फॉर अ फ्यू मिनट्स अगर आप सोचे कुछ मिनटों के लिए द सेवन चर्च मैसेंजर और सातवें युग का संदेशवाहक वाज टू रिस्टोर द फेथ ऑफ द चिल्ड्रन जो बच्चों के जो पुत्र के विश्वास को पितरों की ओर लौटाएगा back to the fathers पिताओं की ओर लौटाएगा this is what he's interpreting here now और देखें कि वो कैसे अनुवाद करता है in other words दूसरे शब्दों में rebuild the church again और फिर से कलीसिया को फिर से बनाएं under the power of the spirit पर के वो आत्मा की सामर्थ्य के अंदर होकर so right now अब the church Ecclesia is under the power of the word. वो वचन की सामर्थ के अंदर है. But there's going to be a fivefold ministry. लेकिन एक पांच प्रकार की सेवकाई को होना है. That's going to bring on. जो लाएगी. The power of the spirit. जो आत्मा की सामर्थ को लाएगी. And the church. और Ecclesia going to be rebuilt. और फिर से बनाई जाएगी. By the spirit. और आत्मा के द्वारा. Because the spirit. क्योंकि आत्मा. Must come upon the bride. क्योंकि वो आत्मा को दुल्हन के ऊपर आना है. The spirit and the bride. क्योंकि आत्मा और दुल्हन. Will say come. वो कहती है आ. The spirit. ओ आत्मा. The spirit. ओ आत्मा. Must come upon the bride. ओ दुल्हन के ऊपर आनी है. Hallelujah. Hallelujah. To give the bride a ministry. ताकि एक दुल्हन की सेवकाई हो. The bride have a ministry. ओ उसके पास एक सेवकाई हो. The spirit. आत्मा. And the bride. ओ दुल्हन. Say come. वो कहते हैं आ. I'm going to close. ओ जबकि मैं बंद करता हूं But Abraham, when a church जब एक कलीसिया is groaning वो चिल्ला रही करा रही है under the persecution of the outside world और जो बाहरी दुनिया में होता है उसके उसके बाकी चीजों के अंदर करा रही है that the promise of the holy ghost कि पवित्र आत्मा की प्रतिज्ञा is just as real to us और ऐसी वास्तविक है हमारे लिए as was the pentecost जैसे वो पेंटिकोस के दिन थे how they groan और हाल कैसे हम बढ़े and crying their labor pain और अपने प्रसव पीड़ाओं में चिल्ला रही है but when they are born लेकिन जब वो नया जन्म पाते हैं and positionally born to the kingdom of God और परमेश्वर के राज्य में नया जन्म लेते हैं then the holy ghost has set और फिर पवित्र आत्मा आएगा some apostles और नियुक्त करेगा कुछ लोगों को some prophets some कुछ नबियों को some teachers कुछ उपदेशकों को some evangelists कुछ सेवकों को What did the prophet say? क्या नबी ने क्या कहा? Groaning, चिल्लाना, travailing, कराना, born, फिर से नया जन्म पाना, positionally born, और फिर अपने स्थान पर नया जन्म पाना, born, faith, विश्वास, positionally born, विश्वास को अपने स्थान पर रखा जाना, charity, और प्रेम, the capstone upon a bride, और जो चोटी का पत्थर दुल्हन के ऊपर, then God sets, और वो कहता है, then there's a fivefold ministry. तब एक पर पांच प्रकार की सेवकाई होगी Until that time, तब तक there's a fivefold ministry yet. तब तक पांच प्रकार की सेवकाई अभी तक है Oh, glory to God. You may be seated. आप बैठ सकते हैं A little more, I'm gonna finish. थोड़ा सा और A little more, just hold the music. A little more. Hold a second. Hallelujah. Glory. Listen to Brother Branham. भाई ब्रानम की सुने Tree is perfection. तीन सित्ता है The ministry has come to its perfection. जो सेवकाई है वो अपनी सित्ता में आई है when it reproduced Christ in the natural जब वो शारीरिक या स्वाभाविक रूप पर मसीह को उत्पाद करेगी among human being और मनुष्य के अंदर you hear that क्या आपने सुना all this ministry and I have a ministry and this one have a ministry he says the ministry all this ministry talk जो ये सब सेवकाई की बातें हैं He says the ministry. वो कहता है सेवकाई. Comes to perfection. वो एक सेवकाई तब सित्ता में आती है. When Christ. जब मसीह. Is reproduced in the natural. वो एक स्वाभाविक तौर पे मनुष्य के अंदर से होकर आए. No, no. सुने. Anybody could preach. कोई भी प्रचार कर सकता है. Take a Bible. इस बाइबल को ले सकता है. Read scripture. और वचनों को पढ़ सकता है. Speak and so on. और बोल सकता है. That is the easy part. वो आसान बात है. We are not talking about this part.
हम इस भाग के बारे में नहीं बात कर रहे हैं. That part is the easy part. ये जो भाग है ये आसान है. We are talking about manifesting Christ. लेकिन हम मसीह के प्रकटीकरण की बात कर रहे हैं. In the natural. स्वाभाविक तौर पर. Watch. सुने देखें. Christ was preaching to 5,000 people. मसीह ने 5,000 लोगों को प्रचार किया. He said, "We cannot let them go hungry." उसने कहा हम इन्हें भूखा नहीं जाने देंगे. He said, "What do you have?" उसने कहा तुम्हारे पास क्या है? They say we have a little boy here. और उसके पास एक वहाँ एक छोटा लड़का था. With 5 loaves. और उसके पास 5 रोटियां थी. And 2 fishes. और 2 मछलियां थी. His disciples said. और उसके चेलों ने कहा. What are these among so many? और ये इन लोगों के लिए क्या होंगी? Jesus said. यीशु ने कहा. Bring it to me. उसे मेरे पास ले के आओ. Jesus did not say. Oh, यीशु ने. Turn to Revelation 18. और उसने वो प्रकाशितवाक्य 18 नहीं ले गया. And I will give you a mystery before you go home. I will give you a mystery before you go home. और इसलिए कि आप जब करेंगे मैं भेद दूंगा. They were hungry. वो भूखे थे. They didn't want a mystery. और वो एक भेद नहीं चाहते थे. They wanted something to eat. लेकिन उन्हें कुछ खाने के लिए चाहिए था. And Jesus. और यीशु ने. Took the 5 loaves. और उस 5 रोटियों को लिया. And 2 fishes. और 2 मछलियों को लिया. And blessed it. और उसे आशीषित किया. And told his disciples. और अपने चेलों से कहा. Just share it. और बस बांटते जाओ. You know. You know the first brothers. और जो पहले भाई थे. In the first row. और जो पहली लाइन में थे. That got bread and fish. और जब उन्हें मछली और रोटी मिली. They felt so happy. वो इतने खुश हुए. They felt so privileged. But everybody. लेकिन हर एक हर कोई. Was going to get bread and fish. वो हर एक को मछली और रोटी मिलनी ही थी. Christ. Christ. मसीह. Reproduce. वो अंदर से आया. In the natural. स्वाभाविक तौर पर. But Abraham. नबी. He is the dynamics of the mechanics. वो गति की है हमारी यांत्रिकी पर. Here we go. Are you ready? क्या आप तैयार हैं? The mechanics of the church. और जो कलीसिया की यांत्रिकी है. What is it? वो क्या है? Apostles. वो प्रेरित. Prophets. नबी. Teachers. उपदेशक. And he is the dynamics. और वो गति की है. That works that. जो उसको कार्य में लाता है. So the fivefold ministry. इसलिए 5 प्रकार की सेवकाई. They become God's mechanics. वो परमेश्वर की गतिकी बनते हैं. When God want to move. जब परमेश्वर कुछ कार्य करेगा. God will pick them up. वो चुनेगा. Drop them here. वो ऐसे छोड़ेगा. Pick them up. वो ऐसे उसे पकड़ेगा. Drop them here. वो वहाँ छोड़ेगा. God will do that. परमेश्वर वो करेगा. So no man. इसलिए कोई मनुष्य. Will come to India. वो ऐसे भारत में आएगा. And say I'm a universal pastor. वो ऐसे कहेगा कि मैं पूरी दुनिया का पास्टर हूँ. I am the fivefold. मैं 5 प्रकार का सेवक हूँ. You have to listen to me. आपको मेरी ही सुननी है. Listen to me, or something will happen to you. और मेरी सुनो नहीं तो आपको कुछ हो जाएगा. Say get out of here. और इसको भूल जाएं. Hallelujah. Hallelujah. There's a fivefold ministry here. अभी भी 5 प्रकार की सेवकाई पड़ी हुई है. Glory to God, amen. But Abraham said, we put too much stress on the mechanics. और हम ज्यादातर यांत्रिकी पर जोर देते हैं. And nothing on the dynamics. लेकिन गतिकी पर ज्यादा जोर नहीं देते. But the dynamics of this church. लेकिन गतिकी इस कलीसिया की. Will be a refilling of the Holy Spirit. वो फिर से आत्मा में भरा जाना होगा. The dynamics. गतिकी. Is the Holy Spirit? वो पवित्र आत्मा है. Oh, blessed be the name of the Lord. और परमेश्वर के नाम की महिमा हो. Oh, glory. Final quote. आखिरी अनुच्छेद नबी का. And I'm done. He is the dynamics. वो गतिकी है. We become members of His machine. हम उस मशीन के भाग बन जाते हैं. Forming ourselves. और हम बनाते हैं अपने आप को. Into His image. उसके
उसके स्वरूप में uniting himself with us और ताकि हम एक हो साए उसके साथ with his love gifts और उसके प्रेम दानों के साथ as he hands them out जैसे वो देता है just before the wedding supper जब वो विवाह के भोज से पहले देता है Brother Branham prophesied और नबी ने भविष्यवाणी की that God कि परमेश्वर would send वो भेजेगा his love gifts वो प्रेम दानों को just before the wedding supper प्रभु विवाह के भोज से पहले his love gifts और वो प्रेम दान is the fivefold ministry वो पांच प्रकार की सेवकाई है those five gifts वो दान है is God's love gifts वो एक दूसरे को प्रेम करें that he will give the bride और एक दुल्हन को देगा God promised it और परमेश्वर ने ये प्रतिज्ञा की है there's a fivefold ministry yet अभी भी पांच प्रकार की सेवकाई पड़ी हुई है God bless you परमेश्वर आपको आशीष दे Come on.